This is Toyota L hybrid. It only works on plug-in and runs for 60 km maximum on electric. Price is over 570,000. From 1st January 2020, registration of Swedish cars are increasing up to 2,000 kroner per year. So this is very good. ये भी वही है, हाँ. This is another model of L hybrid. Starts from 570,000 Swedish crown. Registration cost 2,000 kroner per year. ये RAV4 है. इसमें भी तो उतने आदमी तो नहीं बैठ सकते. Only 5 people can sit. Even RAV4. The same thing. इसका भी प्राइस वही होगा. 570,000 से शुरू हो रहा है, कह रहा है ना. और ये तो RAV4 है, लेकिन वो L वाला है, इसमें प्लग इन है. वो उस तरह का है. वो अपनी जैसी. हाँ, इसमें नया है प्लग इन, जिसमें से 6 किलोमीटर जो है 60 किलोमीटर जो है आप जा सकते हैं बिजली पर. उसके बाद हाइब्रिड शुरू हो जाएगा. वो भी तो ला रहा है ना. सूरज जी को लेना है तो ये लें, जिसमें वो पूरी फैमिली बैठ सकती है. हाँ, पीछे बस सामान हाँ, सामान रखने वाला है. वर्करों के लिए है ना. नहीं, अब सूरज जी की फैमिली बड़ी है, वो 7 आदमियों को बिठाना चाहते हैं तो बड़ी लें. स्टेशन वैगन जैसी कोई चीज़ लें. 5 लोगों से क्या हो, इतना पैसा अर्न करते हैं अपना. इतनी भारी लेके. अरे भाई, उनकी इच्छा है अपना खरीदें. 5 लाख वही देंगे. 6 लाख 570,000. 6 लाख जुटाना आसान काम तो. अरे भाई, बड़े लोग हैं, 2 लोग अर्न करेंगे, क्यों नहीं कर सकते. कर सकते हैं. 2 लोग अर्न करेंगे, सब कर सकते हैं. हम नहीं कर सकते भाई. हमारे पास इतना पैसा नहीं है और हमें इतनी बड़ी चलाने की ज़रूरत भी नहीं. हमारी जो है, हमारी वही बहुत अच्छी.